खोलनी चाहिए। चिड़िया को ये उपाय अच्छा लगा, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। टूनी ने उससे कुछ पैसे दे दिए। वो बाजार में गई और उसने गोरी कौवी से एक दुकान खरीद ली। वो राशन की दुकान पर गई और उसने वहां से मैदा लिया, और फिर वो सब्जी वाले के दुकान पर गई और वहां से गोभी ली, और फिर घर पहुंचकर उसने मैदा गूंदा, फिर उसमें सब्जी डालकर उसका मोमोज बनाया और फिर दुकान में लाकर बेचने लगी। धीरे धीरे उसकी दुकान में तरक्की होने लगी और चिड़िया भी अमीर हो गई। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें बुरे वक्त में एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना चाहिए।